बहुत समय पहले की बात है। एक गांव में चरवाहा रहता था। वह पूरी तरह अनपढ़ था और उसे किसी मंत्र या चालीसा का ज्ञान नहीं था, लेकिन वह रोज अपनी गाय चराते समय जंगल में बने एक पुराने और खंडर हो चुके शिवलिंग पर अपनी लाठी टिकाकर बैठ जाता और घंटों बातें करता। वह शिवजी से ऐसे बात करता जैसे वे उसके सखा हो। वह कहता, हे शिवजी, आप यहाँ अकेले बोर नहीं होते? चलिए आज मैं आपको अपनी रोटी खिलाता हूँ। वह अपनी आधी रोटी शिवलिंग के पास रख देता है और आधी खुद खाता है। एक दिन उस मंदिर के मुख्य पुजारी ने यह सब देख लिया। पुजारी जी को बहुत क्रोध आया। उन्होंने चरवाहे को डांटते हुए कहा, मूर्ख, यह क्या अनर्थ कर रहा है? महादेव को झूठी रोटी खिलाता है और अपनी लाठी उन पर टिकाता है। महादेव को प्रसन्न करने के लिए कठिन तप और शुद्ध मंत्रों की आवश्यकता होती है। चरवाहा बहुत डर गया। उसने रोते हुए पूछा, महाराज, मुझे तो मंत्र नहीं आते। आप ही बता दीजिए कि मैं भोलेनाथ को कैसे प्रसन्न करूं। पुजारी ने मजाक में कह दिया, जा, जब तक महादेव खुद आकर तेरी रोटी न खाएं तब तक तू कुछ मत खाना। चरवाहा उस दिन से भूखा प्यासा शिवलिंग के सामने बैठ गया। वह बस एक ही रट लगाया था, बाबा, अब तो पुजारी जी ने भी कह दिया है, जब तक आप रोटी नहीं खाएंगे मैं भी नहीं खाऊंगा। 2 दिन बीत गए, 3 दिन बीत गए। चरवाहे की हालत बिगड़ने लगी। उसकी आंखों में आंसू थे और मन में बस अपने सखा से मिलने की तड़प। उसकी सरलता और निश्चल प्रेम को देखकर कैलाश पर बैठे महादेव का आसन डोल गया। चौथे दिन जैसे ही चरवाहे की आंखें बंद होने वाली थी, उसे एक दिव्य प्रकाश दिखाई दिया। साक्षात शिवजी उसके सामने प्रकट हुए। उन्होंने मुस्कुराते हुए कहा, सखा, बहुत भूख लगी है, लाओ मेरी रोटी कहाँ है? चरवाहा खुशी से झूम उठा। उसने कांपते हाथों से अपनी सूखी रोटी महादेव को दी। महादेव जी ने बड़े चाव से वह सूखी रोटी खाई और चरवाहे को गले से लगा लिया। उधर पुजारी जी जब यह देखने आए कि चरवाहा जीवित है या नहीं, तो यह दृश्य देखकर स्तब्ध रह गए। उन्हें समझ आ गया कि महादेव विद्वता के नहीं, भाव के भूखे हैं। ईश्वर को पाने के लिए शब्दों के आडंबर की नहीं, बल्कि मन की पवित्रता और अटूट विश्वास की आवश्यकता होती है। इसीलिए उन्हें भोलेनाथ कहा जाता है, क्योंकि वे भक्त के भोलेपन से रिझ जाते हैं। भगवान शिव जिन्हें हम प्यार से भोलेनाथ कहते हैं, उनकी महिमा का वर्णन शब्दों में करना कठिन है। मस्तक पर चंद्रमा और जटाओं में गंगा की धार, शिव ही है इस समस्त सृष्टि का आधार। नीलकंठ जिनकी पहचान है, विष पीकर जिन्होंने बचाया सारा जहान है। भस्म से श्रृंगार और डमरू की तान, कण कण में बसते मेरे भोले भगवान। शांत स्वरूप और रौद्र अवतार, देवों के देव महादेव की महिमा परंपार। हर हर महादेव।